इस वीडियो में हम बताने वाले हैं जब हम YouTube पर वीडियोज़ वगैरह देखते हैं तो वहाँ पर हमारी जो सामने सिर्फ वीडियो जो है प्ले नहीं होता है, ओनली ऑडियो हमें सुनाई देता है। हाँ, वीडियो हम देख रहे होते हैं बट वीडियो ब्लैक स्क्रीन पर आ जाता है या फिर वीडियो दिखता ही नहीं है, सिर्फ ऑडियो ही हमारे सामने मतलब आवाज़ आती है। म्यूज़िक वगैरह या फिर जो भी वॉइस है वही सुनाई देती है। तो इस प्रॉब्लम को फिक्स कैसे किया जाए इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो बेसिकली ये जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी सारे लोगों को आती है जब वीडियो को यूट्यूब पर प्ले किया जाता है। इसको सॉल्व करना काफ़ी ईजी है। सबसे पहले आपको इसके लिए करने कुछ ट्रिक्स है, कुछ तरीके इसके लिए हम बताते हैं। सबसे पहले काम ये करेंगे, प्ले स्टोर को ओपन करेंगे एंड यहाँ पर यूट्यूब लिखेंगे। और यूट्यूब लिखने के बाद यहाँ पर हमें देखना है यूट्यूब का कोई अपडेट मौजूद है या नहीं। अगर आपके सामने यूट्यूब का अपडेट आता है, अपडेट लिखा हुआ आता है, तो इसे हम फटाफट से अपडेट कर लेंगे। पुराना वर्जन इस्तेमाल करने से ये प्रॉब्लम आती है, तो यूट्यूब ऐप को अपडेट कर लीजिए अगर अपडेट आपको दिखाता है तो। इसके अलावा अगर अभी भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो अपना फ़ोन की जो सेटिंग है उसे ओपन करिएगा। यहाँ पर फ़ोन की सेटिंग को हमने ओपन कर लिया है। यहाँ पर हमें जो है ऐप्स एंड नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में चले जाना है। किसी फ़ोन में एप्लीकेशन लिखा आता है, किसी फ़ोन में ऐप्स एंड मैनेजर होगा। इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमारे फ़ोन में जो जो एप्लीकेशन इंस्टॉल है या फिर जो जो फ़ोन में एप्लीकेशन है वो हमारे सामने आते हैं। यहाँ पर मैं सी मोर करूँगा, मतलब सभी एप्लीकेशन हमारे सामने यहाँ पर फ़ोन के आ जाते हैं। यहाँ पर आपको यूट्यूब का ऐप इन्फो ओपन करना है। ये रहा यूट्यूब, इसका ऐप इन्फो हमने ओपन किया है। यहाँ पर हमें स्टोरेज एंड कैचे के बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लियर स्टोरेज एंड क्लियर कैचे हमें इसका कर देना है। दोनों को ही आपको कर देना है। आपका जो अकाउंट है वो कहीं पर नहीं जाएगा, आपका डेटा वगैरह सेव रहेगा, वो नहीं जाता है। सिर्फ जो सेटिंग्स है वो जो है निकल जाती है एंड कुछ ग्लिच वगैरह हो तो वो भी निकल जाता है। तो इस तरह से करेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो 100% सॉल्व हो जाएगी। इसके अलावा ये सब करने के अलावा अभी अगर एक दो और ट्रिक भी है जिसकी आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। उसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ से बैकग्राउंड से यूट्यूब एप्लीकेशन को हटा देना है, यानी बैकग्राउंड से आपको सभी एप्लीकेशन को एक साथ हटा देना है एंड देन फिर से एक न्यूली रिफ्रेशली यूट्यूब ऐप को ओपन करना है। इससे भी आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।